मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के मेरे वीडियो सबसे पहले देखें। थैंक यू। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल बनारसी रसोई। आज हम बनाने वाले हैं सर्दियों में बहुत ही ज्यादा पसंद किया जाने वाला अदरक, लहसुन, मिर्चे और धनिया का अचार, जो कि ये बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट लगता है और ये बहुत कम सामग्री में और बहुत कम समय में तैयार हो जाता है। आइए अब इसे देख लेते कैसे बनाना है। सबसे पहले हमें धनिया और जितनी भी चीजें हैं इसको रफली ऐसे चॉप कर लेना है। चाहे तो आप चिली कटर में या फिर मिक्सर में इसको ऐसे काट के 1 से 2 बार चलाएं। बहुत ज्यादा इसे बारीक नहीं काटना है। हम आज इस कटर का यूज कर रहे हैं। हम इसे इस कटर में आज काटने वाले हैं। तो आपके पास जो भी चीज अवेलेबल है काटने के लिए आप उसमें काट ले और इसे रफली काट लेना है। बहुत ज्यादा बड़े नहीं और बहुत छोटे में भी नहीं। आइए दिखाते हैं आपको। जैसा कि हम देख पा रहे हैं, मैंने अपने धनिया को काट लिया है और देखिए इसे किस तरीके से काटना है। बहुत ज्यादा इसे फाइन भी नहीं करना है और बहुत ज्यादा बड़े बड़े भी नहीं रखने हैं। इस तरीके से इसे काटना है। इसी तरीके से हम अपने बाकी सारे सब्जियों को काट लेना है। अभी आइए अपने लहसुन काट लेते हैं। लहसुन है, धनिया है, अदरक और मिर्ची को भी काट लिया है और अब इसे हमें आधे घंटे तक करीबन धूप में रखना है। बस इसमें जितनी नमी है ये बस सूख जाए, उसके बाद फिर हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो इसे हम आधे घंटे के लिए धूप में रख लेते हैं। जैसा कि 1 घंटे हो चुका है और हमारा सारा अदरक, लहसुन, मिर्चे का ये जो सूख चुका है और इसका मॉइस्चर खत्म हो चुका है। आइए अब इसमें देख लेते हैं किन किन मसालों को हमें यूज करना है। इसके लिए मैंने लिया है 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच मंगरेल, 1 चम्मच अजवाइन और 1.5 चम्मच राई और 1.5 चम्मच के बराबर ही सौंफ। अब इन सब मसालों को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। भूनने के लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया है। फ्राई पैन में मैंने कोई ऑयल नहीं डाला है। बस सारे मसालों को उसमें ऐड कर देंगे और 1 से 1.5 मिनट तक बस हमें भूनना है इसे, ताकि इसमें अच्छे से खुशबू आ जाए। इसको ऐसे पैन में हिला के भून लें। एक मिनट तक बस भूनना हमें। जैसे इसमें खुशबू आने लगे हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसे हल्का सा ठंडा करके हमें इसे मिक्सर में पीस लेना है। जैसा कि 1 से 1.5 मिनट हो चुका है और हमारे सारे खड़े मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसका फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे 1 मिनट तक बस ऐसे ही ठंडा करके मिक्सर में पीस लेते हैं। बिना पानी के हमें इसे दरदरा ऐसे पीस लेना है। जैसा कि हमारे सारे मसाले पीस चुके हैं और अब इसे हमें इसमें ऐड कर देना है। ये सारे मसाले डाल लें। इसमें अपने स्वाद अनुसार नमक डाल लें और 1 चम्मच के बराबर आमचूर पाउडर और 1 बड़े चम्मच सरसों का तेल। इसे डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसे आप बड़े आराम से 1 से 1.5 महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और आप इसे खाएं। बहुत स्वादिष्ट लगता है और इसे आप हर रोज करीब 1 घंटे तक 2 घंटे तक धूप में रख दें, ताकि ये और लंबा चले। बाकी हमारे सारे अचार ये तैयार हो चुका है। आप घर पे अपने बनाएं और कैसा लगा आप जरूर मेरे साथ शेयर करें। हमारा लहसुन, मिर्ची, अदरक का अचार बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे आप धूप में रख दें। धूप में रखने के बाद ये और ज्यादा ये गल जाता है, फिर ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।